But we must give him a good farewell, a smiling send-off. I'm a soldier's wife. इतना गम महसूस नहीं हो रहा, जब लोग नए भी होंगे इतना गम महसूस नहीं होगा, क्योंकि वो इतने खुश मिजाज इंसान थे. और मे बी इट्स डेस्टिन्ड एंड बेटर थिंग्स विल कम आवे. He was larger than life. Everybody knows that. मतलब आप देख ही रहे हैं कितने लोग फेवल में आए. बहुत ज्यादा अच्छा पर्सोना था उनका. बहुत दोस्त थे, बहुत प्यार मांगते थे. Probably that is why people are also mourning my loss. But we must give him a good farewell, a smiling send off. I'm a soldier's wife. गर्व से ज्यादा तो दुख है. लाइफ बहुत लंबी है हमें काटने के लिए, बट वट एवर. अब अगर भगवान को यही मंजूर है तो फिर हम इसके साथ ही जिएंगे. दिस इज नॉट द वे वी वॉन्टेड हिम बैक, बट इफ इट वॉज नॉट टू बी देन आई डोंट नो. ही वॉज अ वेरी गुड फादर. माई चाइल्ड विल रियली मिस हिम. सो इट्स अ बिग लॉस. बस कल वापस आना, अगले दिन आना था. तो सब कुछ याद आता है. बट जैसे मेरी मम्मी ने बोला कि आई एम गोइंग टू बी 17, तो 17 ईयर्स वो जो हमारे साथ थे, जितनी यादें उनको साथ लेके ही चल रहे हैं, और अच्छी यादें ही साथ लेके चलेंगे. आई एम हैप्पी ही डिडंट हैव टू सफर. इट्स अ नेशनल लॉस. माय फादर, मेरे पापा हीरो थे, मेरे बेस्ट फ्रेंड थे. और अभी बहुत लोग हैं तो इतना गम महसूस नहीं हो रहा, जब लोग नए भी होंगे इतना गम महसूस नहीं होगा, क्योंकि वो इतने खुश मिजाज इंसान थे. और मे बी इट्स डेस्टिन्ड एंड बेटर थिंग्स विल कम आवे. हाँ, मेरे पापा मेरे में ही नहीं, सब में जोश भरते थे. और सबसे बड़े मोटिवेटर थे वो मेरे. और मुझे याद है जब मैं 5 साल की थी, मैंने पापा को देख के एक बार बोला कि आप मेरी हर बात मानते हो ना, क्योंकि वो मेरी हर बात मानते थे. एंड आई एम स्केर्ड बिकॉज आई वॉज वेरी पैम्पर्ड बाय माई फादर. वो ये भी बोलते थे कि मेरी बेटी और भी किताबें लिखेंगी. हाँ जी, देखते हैं. आई विश ही वाज देयर टू सी दिस.